Good evening, viewers. Welcome to my program, Health is Wealth. Hope you are all doing very well. And today we are discussing we are here to tell you some information about a very sensitive issue, very sensitive topic. Today I have chosen, and this is about the terminally ill patient. How to manage this terminally ill patient if you are having any family member who is having a last stage of cancer, living in, and the doctor has said that this patient is terminally ill. The family get panics, the patient get panic, but there are centers which are dealing with this type of patient. So I have chosen this topic today. This is hospice care. This is hospice care, which is a type of care and philosophy of care that focuses on the palliation of a chronically ill, terminally ill, or seriously ill patient. Pain and symptoms, and attending to their emotional and spiritual needs. So there are centers over here in Mississauga and Brampton areas, which is called Heart House Hospice. Heart House Hospice was founded in 1985 by a palliative care professional, a lady by the name of Miss Laurie Bennett. Bennett was a palliative care professional at a local hospital, and she realized the need of a community service to help her clients to be at home at the end of their lives. She organized the hospice form from her dining room table, and that year with her clients, volunteer training program, and 18 individuals with a terminal illness who were supported in their homes. Laurie retired in 2000 and left a legacy that promoted future growth of the organization. So today we have invited a community outreach coordinator, Asma Khan, with us to tell us about Heart House Hospice, tell us about the hospice, what is the palliative care, and further question will be asked from her. So how are you doing, Asma? I am good, thank you, Nasra. Thank you for coming here and giving us information about this. So tell us about what organization you are related with and what are you doing. Nasra, I work with Heart House Hospice as a community outreach coordinator, and I am with them since almost five years now. All right. So ab aap bataye ki ye hamari community ke liye program hai, to zara apni language mein baat karte hain ki ye hai kya iska palliative ye sab jo hai care, and what's the disease are included in the in this category. बहुत अच्छा आपने क्वेश्चन पूछा नासरा. सबसे पहले हम बताएंगे कि जैसे आपने पूछा पैलिएटिव केयर क्या है. पैलिएटिव केयर या टर्मिनली इल या एंड ऑफ लाइफ ऑलमोस्ट एक ही चीज़ होती है. पैलिएटिव केयर कोई भी ऐसी, पैलिएटिव केयर का मतलब होता है ऐसी देखभाल जो किसी ऐसी बीमारी के लिए हो रही हो जिसको पैलिएटिव इलनेस या टर्मिनल इलनेस कहते हैं, कि यू नो गॉड फॉरबिड किसी को ऐसी कोई बीमारी हो गई हो जिसके बारे में डॉक्टर्स ये बता दें कि ये डिजीज अब प्रोग्रेस होगी, यानी कि ये बीमारी जो है अब बढ़ेगी. तो बीमारी बढ़ने का मतलब है कि ऑब्वियसली आप डेथ की तरफ जा रहे हैं या एंड ऑफ लाइफ की तरफ जा रहे हैं. तो अगर कोई भी डिजीज, इसमें फोर्थ स्टेज का कैंसर भी हो सकता है, इसमें ALS, इसमें कोई भी ऐसी बीमारी. और मैं ये भी क्लियर कर दूँ कि किसी भी एज के शख्स के लिए, ये सीनियर्स के लिए या बुजुर्गों के लिए ज़रूरी नहीं, छोटे बच्चों में भी हो जाती है, जवान औरतों में भी, जो लोगों में हो जाती है. कोई भी ऐसी बीमारी जो प्रोग्रेस हो रही हो किसी भी एज के लिए, किसी भी जेंडर के लिए, उसको पैलिएटिव केयर कहते हैं. तो इसमें कोई भी डिजीज हो सकती है. अच्छा, तो टेल अस अबाउट हॉस्पिस, एट विच स्टेज कैन द सर्विस बी टेकन फ्रॉम सच इंस्टीट्यूट. देखें, हॉस्पिस जो होता है बेसिकली एक ऐसा इदारा या ऐसी ऑर्गेनाइजेशन है, जैसे हम लोग हैं, नॉन प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशन है, और हम मिसिसागा ब्रैम्पटन दोनों को सर्व करते हैं. ऐसी ऑर्गेनाइजेशन जिनके पास इस तरह के मरीज रेफर किए जाते हैं. और मैं भी ये भी क्लियर कर दूं कि कोई भी हमें रेफर कर सकता है विद द परमिशन ऑफ द क्लाइंट, यानी अगर मरीज की इजाज़त हो तो कोई घर वाला है, डॉक्टर है, हॉस्पिटल है, लॉन्ग टर्म केयर है, जहाँ पर भी मरीज है
वो हमको रेफ़र करते हैं। हॉस्पिस उस वक्त हेल्प करना शुरू करता है जब जो भी मरीज़ पैलियटिव है उसके बारे में ये बता दिए डॉक्टर कि अब इसकी ज़िंदगी 6 महीने या 1 साल से ज़्यादा नहीं है। अगेन ये ऊपर वाले के ऊपर होता है कि बिकॉज आई बिलीव इन हायर पावर दैट्स व्हाई आई से दैट कि कौन कब कितने दिन तक जिंदा रहता है, लेकिन अगर मेडिकली ये प्रोग्नोसिस हो जाए, ये डायग्नोसिस हो जाए कि जी ये 6 महीने साल से ज़्यादा अब इसकी ज़िंदगी नहीं रहेगी, वो स्टेप होता है जब हॉस्पिस हेल्प करना शुरू करता है। अच्छा, तो व्हाट आर द टाइप ऑफ हॉस्पिस? हॉस्पिस दो तरह के होते हैं, एक कम्युनिटी बेस्ड हॉस्पिस होता है, एक रेजिडेंशियल हॉस्पिस होता है। अच्छा, इनमें क्या फ़र्क है कम्युनिटी बेस्ड? दो चीज़ें होती है नासरा, जैसे हार्ट हाउस हॉस्पिस जो है हमारा जो इदारा है वो इस वक्त कम्युनिटी बेस्ड हॉस्पिस है। कम्युनिटी बेस्ड हॉस्पिस वो हॉस्पिस होता है जो मरीज की हेल्प करता है जहाँ पर भी मरीज मौजूद हो। जैसे मैंने अभी जिक्र किया, अस्पताल में है मरीज, अपने घर के अंदर है, लॉन्ग टर्म केयर के अंदर है, कम्युनिटी बेस्ड हॉस्पिस जाकर मरीज की हेल्प करता है उनकी फैमिली की अकॉर्डिंग टू देयर ओन नीड। रेजिडेंशियल हॉस्पिस वो होता है जिनके पास 10 से 12 बेड की फैसिलिटी या आप कह लीजिए कि एक जगह होती है, बिल्डिंग होती है जहाँ पर आखिर वक्त में ऐसे मरीज को रख सकते हैं। मैं ये भी क्लैरिफाई कर दूं कि रेजिडेंशियल हॉस्पिस उस वक्त आप कह लें हरकत में आता है जब मरीज की जिंदगी कुछ हफ्तों की रह गई हो। ओके, सो बिल्कुल इन द लास्ट, बिल्कुल एंड में, जी रेजिडेंशियल हॉस्पिस आता है। हार्ट हाउस हॉस्पिस जो है वो इस वक्त कम्युनिटी बेस्ड है, लेकिन हमको जो कि हम पार्टली मिनिस्ट्री से फंडेड है, हमको लैंड दे दिया गया है मिसिसागा में और उसके ऊपर जल्द ही एक रेजिडेंशियल हॉस्पिस की तामीर शुरू हो जाएगी। ओके, तो आप लोग करते क्या हैं जाके, ये बताइए। हम लोग नाश्ता ये करते हैं, जैसे मैं स्टेप बाय स्टेप जो लोग देख रहे हैं उनके समझने के लिए बता दूं कि जैसे किसी ने रेफर किया हमको, अब हमारे पास कॉल आई और चूंकि ये ऐसी कॉल्स होती हैं कि मौत कभी भी हो सकती है ना, तो ये कि हम वेट लिस्ट हमारे पास नहीं होती, हम फौरन हरकत में आते हैं। तो एक दिन या डेढ़ दिन के अंदर हमारा जो हमारे जो काउंसलर्स हैं वो कॉल करेंगी जिसके भी घर में ऐसी कोई चीज़ हो गई है, उनके साथ अपॉइंटमेंट बनाएंगे घरों के अंदर जाके और उनसे पूछते हैं कि उनकी नीड क्या है। अब हर मरीज़ डिफरेंट होता है, हर मरीज़ की ज़रूरियात डिफरेंट हैं, किसी को PSW चाहिए, किसी को CCAC कम्युनिटी केयर एक्सेस सेंटर्स हैं उनके साथ कनेक्ट होना है। हमारे काउंसलर्स हेल्प करते हैं, उसको आसान जबान में हम कहते हैं टू नेविगेट थ्रू द सिस्टम, हेल्प करते हैं कि जी मेडिकल सिस्टम से नेविगेट कैसे करना है। तो हमारे काउंसलर जाकर उनका पूरा एक जो प्लान होता है वो बनाते हैं, उसके बाद जो सर्विसेज हम प्रोवाइड कर सकते हैं, साइकोसोशल सपोर्ट हम उसको जैसे कहते हैं, उनको किस तरह मुख्तलिफ इदारों के साथ जोड़ना है। उसके बाद एक जो हमारी बेहतरीन चीज़ इसको मैं कहती हूँ वो हमारे वॉलंटियर्स हैं जिनको हम ट्रेनिंग देते हैं 30 घंटे की और वो इन होम विजिटिंग वॉलंटियर्स कहलाते हैं। ये वॉलंटियर्स घरों में जाकर मरीज के पास बैठ जाते हैं और उस दौरान अगर जो केयर गिवर्स हैं या फैमिली मेम्बर्स हैं उनको अपना कोई काम बाहर करना या वो मरीज को अकेला नहीं छोड़ सकते, हमारे वॉलंटियर्स वहाँ पर जाकर उनके साथ बैठते हैं। एक चीज़ हम और ये करते हैं कि हमारे यहाँ वेंसडेज को एक डे प्रोग्राम होता है, उसमें ऐसे मरीज अगेन जो बिल्कुल बेड रिडन नहीं हो और थोड़ा चल फिर सकते हो या व्हील चेयर पे हो तो वो आकर और उनको हम उनके आर्ट्स एंड क्राफ्ट्स, और मकसद सारा ये होता है नासरा कि जब तक जो जिंदा है उसको जिंदा की तरह ही ट्रीट करना है। तो ये चीज़ें हमारे पास वेलनेस प्रोग्राम है जिसमें हम रेकी एरोमाथेरेपी प्रोवाइड करते हैं ताकि ऐसे वक्त में मरीज बिल्कुल पुरसुकून होकर नींद सो सके, ब्रीमेंट सपोर्ट है और इस तरह की सर्विसेज हैं। ओके ओके अस्मा, अभी बात और करेंगे, वी हैव टू टेक अ शॉर्ट ब्रेक, सो व्यूअर्स स्टे ट्यून, वी विल कम बैक आफ्टर अ शॉर्ट ब्रेक। मैं हूं जहांगीर खान, स्क्वाश कोर्ट का चैंपियन, लेकिन रियल स्टेट इन्वेस्टमेंट का चैंपियन मोहम्मद कामरान हुसैन, मुझे उन पर यकीन है, आप भी करके देखिए। जहांगीर खान और हजारों क्लाइंट्स का चहेता मोहम्मद कामरान हुसैन, रेजिडेंशियल प्रॉपर्टीज और इन्वेस्टमेंट्स दोनों के लिए ही सही मशवरा, सही फैसला, मकान जिसे आप अपना घर कहने में फख्र महसूस करेंगे। मोहम्मद कामरान हुसैन, 416-318-5264। This is the world of internet. You have everything on your computer and mobile screen. If you wish to promote your business through internet, specially to perfect target market, then you have just one reliable name, NJ Marketing, offering various marketing solutions like social media marketing, telemarketing, email marketing, search engine optimization, graphic designing, web designing and development, and mobile application development. So call now at 647-824-1485 or email at njmarketing15@gmail.com or log on to njmarketing.ca. Rang wali, bharam wali.
वाले खैबर वाले लाहौर वाले और पिंडी वाले इन शॉर्ट पूरे पाकिस्तान वाले Welcome back, viewers. So we are talking with Asma Khan, who is Community Outreach Coordinator at Heart House Hospice. So we were asking about the volunteer, Asma. So how these volunteer help and how somebody can volunteer your organization? Anyone can volunteer with us, Nasra. कोई भी जो मिसागा ब्रैम्पटन में रहते हों ताकि उनको भी आसानी हो आने में क्योंकि हम मिसागा ब्रैम्पटन में ही हैं 18 साल से ऊपर का क्योंकि थोड़ा सा काम सीरियस है तो 18 साल से जो ऊपर के लोग हैं वो हमको ज्वाइन कर सकते हैं उनसे हम थोड़ा सा पुलिस चेक मांगते हैं हम ही उनको पुलिस चेक के लिए भेजते हैं उनको उसके लिए पे नहीं करना पड़ता और हम उनको रेफरेंस चेक करते हैं दो टेलीफोन के ऊपर और एक फ़ोन के ऊपर और दो रिटर्न रेफरेंसेस सॉरी तो रेफरेंसेस चेक करने के बाद आप एलिजिबल होते हैं ट्रेनिंग के लिए ये 30 घंटे की ट्रेनिंग होती है जो हम ऑफर करते हैं मिसागा ब्रैम्पटन और ओकविल में मिसागा ओकविल या एनएचओबिको में सॉरी तो ये हम करते हैं वॉलंटियर्स के डिफरेंट रोल्स होते हैं जैसे मैंने अभी आपको थोड़ी देर पहले बताया कि एक कहलाते हैं इन होम विजिटिंग वॉलंटियर्स जो घरों में जाकर या जहां पर भी मरीज मौजूद है उसके पास बैठ सकते हैं और केयर गिवर्स को भी हेल्प कर सकते हैं दूसरे जो होते हैं वॉलंटियर्स हमें रिसेप्शन पे हेल्प करते हैं अगर कोई घरों में जाने में कंफर्टेबल नहीं है तो वो रिसेप्शन पे हमारे ऑफिस में जो यहीं पर मिसागा में मैथिसन के ऊपर है वहाँ पर हमारी हेल्प कर सकते हैं कुछ वॉलंटियर्स फंड रेजिंग में हेल्प करते हैं क्योंकि हम पार्टली मिनिस्ट्री से फंडेड हैं पार्टली हम फंड रेज करते हैं कुछ वॉलंटियर्स जो बिरीवमेंट का पार्ट आता है जब डेथ हो जाती है पेशेंट की और फैमिली सोग में होती है तो चूंकि हमारे ब्रीवमेंट के ग्रुप्स होते हैं हम वॉलंटियर्स को ट्रेन करते हैं कि वो ब्रीवमेंट वॉलंटियर्स कहलाते हैं वो जो सोग में लोग होते हैं उनको सपोर्ट करने के लिए होते हैं कुछ वॉलंटियर्स हमारे ड्राइवर्स भी होते हैं जो हमारा डे प्रोग्राम वेंसडे को होता है तो ऐसे मरीजों को वो पिक करके ला सकते हैं हमारे ऑर्गेनाइजेशन पे और एक हम अभी हमने नई स्ट्रीम वॉलंटियर्स की शुरू की है आउटरीच उसमें भी आ सकते हैं ओके सो अस्मा हाउ दिस वॉलंटियर हेल्प द फैमिली मेंबर्स एंड द केयर गिवर्स ऑफ दैट पेशेंट पर्टिकुलर पेशेंट जैसे मैंने आपको बताया कि जब ये वॉलंटियर्स घरों में जाते हैं तो टेक्निकली वो केयर गिवर्स को रेस्पेक्ट प्रोवाइड कर रहे होते हैं मकसद ये कि केयर गिवर्स अगर घर से बाहर जाना चाहें ग्रोसरी करना या उनको अपने कुछ काम करने तो उस दौरान मरीज के साथ ये बैठ सकते हैं एक चीज़ और ये बता दूं कि आखिर वक्त में जो भी ऐसे मरीज होते हैं उनसे बहुत ज़्यादा कहना ज़रूरी नहीं होता बाज़ दफ़ा सुनना ज़रूरी होता है तो ये वॉलंटियर्स उनके पास जाके बैठ जाते हैं वो उनसे बात कर सकते हैं अगर वो करना चाहें तो क्योंकि होता है कि आखिर वक्त में बहुत सारे लोग अपने फैमिली मेम्बर से इतनी ज़्यादा बात नहीं करते क्योंकि वो होता है कुदरती बात है कि वो समझते हैं कि अगर हम बात करेंगे तो बीमारी या मौत के बारे में तो हमारे प्यारों को दुख होगा तो वो ऐसे मौके पर चूंकि वॉलंटियर्स प्रोफेशनल होते हैं तो वो उनसे आराम से बात कर सकते हैं दूसरी चीज़ ये होती है कि हमारे पास केयर गिवर्स के लिए जो है हम सपोर्ट ग्रुप्स रन कर रहे थे अभी तक लेकिन चूंकि केयर गिवर्स के लिए मुश्किल होता है घरों से निकलना मौसम की वजह से ट्रांसपोर्टेशन के प्रॉब्लम्स रहते हैं या ज़्यादातर घर में ऐसा किसी की डेथ हो रही है तो आप उसको छोड़ के बाहर नहीं आना चाहते तो हमने केयर गिवर्स के लिए वीडियोज़ बनाई हैं ये वीडियोज़ हमारी वेबसाइट के ऊपर हैं और ये मज़े की बात है कि ये इंग्लिश और उर्दू हिंदी पंजाबी चारों जबानों में हैं हमने डब कर दिए उनको ये तकरीबन 15-17 वीडियोज़ के करीब हैं इसमें एक एक्चुअल क्लाइंट के साथ हमने केयर गिवर्स को सिखाया है कि किसी ऐसे मरीज को बिस्तर से व्हीलचेयर पे कैसे ट्रांसफर करते हैं व्हीलचेयर से बिस्तर पे जब मरीज बिस्तर में लेटा हुआ चादर को तब्दील कैसे करते हैं ये प्रैक्टिकल केयर के अंदर आता है फिर हमने उसमें बात की कल्चरल मिथ्स की कि क्या हम सोचते हैं क्या हकीकत होती है हमने ग्रीफ और बरीवमेंट के बारे में बात की है हमने सेल्फ केयर के बारे में बात की है हमने फ्यूनरल विल्स पावर ऑफ अटॉर्नी ये सारा हमारी वीडियोज पे तो मैं इंकरेज करूंगी कि लोग वीडियोज जाकर इसको देखें एक छोटी सी बात जी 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 यहाँ पर तो विल का भी बहुत है हमारे साउथ एशियन को कुछ पता ही नहीं होता है तो कुछ ऐसे केसेस भी देखने में आए अल्लाह ना करे कोई एक्सीडेंटल डेथ हो जाए तो विल ही नहीं थी जी और फ्यूनरल के हवाले से भी बहुत सारी मालूमात मुझे खुद बहुत सारी मालूमात नहीं थी और एक छोटी सी चीज ऐड कर दूं एक प्रोग्राम हमारे पास बच्चों के लिए है जिनके घरों में छोटे बच्चे हैं 18 साल तक के और घर में कोई दादा दादी या गॉड फॉरबिड माँ या बाप की डेथ हो रही है सिबलिंग में से किसी की डेथ हो रही है तो बच्चों के लिए एक प्रोग्राम है उसको हग प्रोग्राम कहते हैं हेल्प अस अंडरस्टैंड ग्रीफ उसमें बच्चों की हेल्प हम करते हैं तो हमारे पास कोच है प्ले थेरेपिस्ट वो बच्चों को हेल्प करती है कि वो
ایکسپریس کر سکیں اپنے آپ کو کہ وہ کیا سوچ رہے ہیں. تو یہ بھی بہت اچھا پروگرام ہے, لوگ اس سے فائدہ اٹھا سکتے ہیں اگر ایسی کوئی چیز ہو جائے. ایکچولی سائیکولوجیکلی ٹریٹمنٹ اور یہ ساری کنسول کرنا مینلی, کیونکہ آپ کچھ کر تو سکتے نہیں ٹرمینلی پیشنٹ کے لیے, اور گھر کا ماحول بھی صحیح رکھنا, تو یہ بہت اچھا کام کر رہے ہیں اسما آپ لوگ. تو دوسرا یہ سوال آپ سے یہ کریں گے کہ جب ڈیتھ ہو جائے تو پھر اس کے بعد آپ کیا سپورٹ کرتے ہیں؟ دیکھیے اس میں میجورٹی جو سب سے بڑی چیز ہوتی ہے وہ گریف سپورٹ ہوتی ہے, یعنی کہ کوئی لاس جب ڈیتھ ہو گئی آبویسلی تو بریومنٹ, اب فیملی سوگ میں ہے تو ان کے لیے ہمارے پاس بریومنٹ کے سپورٹ گروپس بھی ہوتے ہیں, ون آن ون کاؤنسلنگ بھی ہوتی ہے, ہمارے پاس بریومنٹ کاؤنسلرز ہیں. اور جو میں نے ابھی حق پروگرام کے بارے میں بتایا وہ بچوں کی گریف کو بھی ایڈریس کرتے ہیں, تو وہ بچوں کے ساتھ کام کرتے ہیں. بعض دفعہ لوگ سوچتے ہیں کہ بظاہر یہ سروسز نظر نہیں آتی کہ ہم جا کر کرتے کیا ہیں. ہوتا ہے کہ ہمیں ایک چیز ذہن میں رکھنی چاہیے کہ اگر یہ ایموشنل ایشوز, یہ سائیکولوجیکل ایشوز ہم نہیں ایڈریس کریں گے, اگر ہم بات نہیں کریں گے, بچے ایکسپریس نہیں کرتے, ہم ایکسپریس نہیں کریں گے, تو کیا ہوتا ہے پھر وہ فزیکل ایلیمنٹس ہو جاتی ہیں, پھر بیماریوں کی صورت میں اگر آپ اپنے آپ کو بہت دبا کے رکھیں گے یا گھوڑ کے, ایگزیکٹلی سر کا درد, کمر کا درد, مائیگرینز, ڈپریشن, پھر آپ دوائیں کھانے لگتے ہیں, تو اس طرح کی چیزیں. اور یہ ہم گروپس کے اندر بہت ساری چیزیں ایسی اپنے ایکسپیرینس میں دیکھتے ہیں کہ لوگ اس چیز کو ایڈریس نہیں کرتے اپنی جذباتی پرابلمس کو یا ایموشنل سائیکولوجیکل پرابلمس, اور وہ ریزلٹ کرتے ہیں بیماریوں کی صورت میں. یہ بھی بہت ضروری ہے. جی جی, وہ کہتے ہیں نا بتانا بولنا باتیں کرنا, بالکل بالکل, ان اے سیف وے اپنے آپ کو ایکسپریس کرنا کہ کسی کو نقصان نہ پہنچے, نہ آپ کو نہ کسی اور کو, ان اے سیف وے اپنے آپ کو ایکسپریس کرنا بہت ضروری ہے. جی, تو آپ کا یہ ادارہ فنڈڈ کیسے ہے؟ ہم لوگ پارٹلی منسٹری سے فنڈڈ ہیں, منسٹری آف ہیلتھ اینڈ لانگ ٹرم کیئر ہے, ڈفرینٹ پروجیکٹس ڈفرینٹ فنڈرز کے ساتھ ہوتے ہیں, اور باقی ہم فنڈ ریزنگ کرتے ہیں. کیونکہ یہ سب آپ جو فیسلٹیز پرووائڈ کرتے ہیں یہ کسی کاسٹ, فری آف کاسٹ ہے؟ جی جی, کمیونٹی کو سب فری آف کاسٹ جاتا ہے, لیکن ہم کو بہت ساری فنڈ ریزنگ کرنی پڑتی ہے. تو ہمارے ایونٹس بھی ہوتے ہیں سال میں 3, اب ہماری ویب سائٹ پہ جا کے دیکھ سکتے ہیں. تو وی آر نان پروفٹ چیریٹیبل, ہم ڈونیشنز بھی لیتے ہیں تاکہ پھر ہم مزید اس کام کو آگے کر سکیں اور آپ تک مفت پہنچا سکیں. اچھا اچھا, تو یہ بتائیں کہ ساؤتھ ایشین کمیونٹی جو ہے ان کو آپ کے ادارے کے بارے میں پتہ ہے, آتے ہیں آپ کے پاس؟ یہ آپ نے بڑا دلچسپ سوال پوچھا ہے. میں ہارڈ ہاؤس ہاسپس کے ساتھ پچھلے 5 سال سے ہوں. آئی جوائن دیم ان 2013, اور اس وقت ایک نیڈز اسیسمنٹ کا ہم نے پروجیکٹ کیا کہ پیل کے اندر مساگا برامپٹن میں اتنے سارے ساؤتھ ایشینز ہیں, لیکن ہمارے کیس لوڈ پہ نہیں تھے کہ کیوں نہیں ہیں لوگ یہاں پر, ساؤتھ ایشینز کیوں نہیں ایکسس کر رہے ہیں. تو پتہ چلا کہ جی ان کو پتہ ہی نہیں ہے. تو ہم نے پھر اس پروجیکٹ میں بہت سارے, ہم نے اخباروں میں آرٹیکلس دیے, ہم نے ایڈز دیے, ہم نے جگہ جگہ جا کے, میں نے میرے مجھے یاد بھی نہیں کتنے انفارمیشن سیشنز دیے اردو میں, ہندی میں, انگلش میں, ہم نے فوکس گروپس کیے, ہم نے ٹیلی ویژن کے اوپر پروگرامس کیے. اس طرح ہم نے کمیونٹی کو آؤٹ ریچ کیا اور ان کو بتایا کہ سروسز اویلیبل ہیں, اور وہ پروجیکٹ سکسیزفل تھا. اس کے اوپر بیس کر کے ہمیں دوسری فنڈنگ ملی, جو ابھی میں نے ختم کیا 3 سال کا پروجیکٹ. اس میں پھر ہم نے اپنے لوگوں کے لیے, ساؤتھ ایشینس کے لیے, اپنی زبان میں ہم نے اپنا بروشور ٹرانسلیٹ کیا, ہم نے انفارمیشن سیشنز, ہم نے بریومنٹ کے گروپس رن کیے ہیں ڈفرنٹ آرگنائزیشنز کے ساتھ, ہم نے کیئر گیور کے گروپس رن کیے, ہم نے والنٹیئر ساؤتھ ایشین ٹرین کیے. سو ا لاٹ واز ڈن, اور وہ ہمارے کیس لوڈ پہ ریفلیکٹ کرتا. تو ہمیں ہم خوشی محسوس کرتے ہیں الحمدللہ کہ ہمارے کیس لوڈ کے اوپر اب ہمارے لوگ ہماری سروسز ایکسیس کر رہے ہیں. اچھا, کیونکہ مجھے بھی آنیسٹلی اسپیکنگ آئی ڈنٹ نو دیٹ. میں جب ریسرچ کر رہی تھی تھوڑا ہارٹ کے اوپر, تو ہارٹ اینڈ اس کا نام آیا ہارٹ ہاؤس ہاسپس, تو میں نے کہا یہ کیا چیز ہے. وین آئی انٹرڈ تو پتہ چلا کہ یہ تو بہت زبردست کمیونٹی سروس ہو رہی ہے. تو دین آئی تھاٹ کہ آئی شوڈ انوائٹ یو ان مائی پروگرام ٹو گیو اویئرنیس ٹو مائی ویورز آلسو. سو Anything else you want to say? بس مجھے یہ کہنا ہے کہ اگر آپ کے گھر میں کوئی ایسا بیمار موجود ہے کسی بھی ایج کا, یو نو, اگینسٹ گاڈ فاربڈ, اور یا پڑوس میں یا کوئی دوست ہے, تو اس کو سروس کے بارے میں بتائیں. کہ موت تو آنی ہے. جی جی, اور موت اللہ نہ کرے کوئی ایسی کرونیکلی ایل بیماری ہے جس پہ آپ کے ڈاکٹر بتا دیتے ہیں کہ آپ کے پاس اتنا ٹائم پیریڈ ہے, اس کو پھر آپ نے کیسے گزارنا ہے. تو آپ کی ہیلپ لینا, اب اتنی اویئرنیس آ رہی ہے, تو کمیونٹی کو ضرور آپ لوگوں سے رابطہ قائم کرنا چاہیے. جی جی, بالکل بالکل. اور ہر فیتھ میں ناصرہ, میں نے گرودواروں میں گروپس کیے ہیں, مساجد میں کیے ہیں, مندروں میں کیے ہیں, ہم چرچز میں بھی کام کرتے ہیں. ہر فیتھ ڈیتھ کو ایکسیپٹ کرتا ہے, بہت فلیکسیبلٹی اور سمجھنے کے لیے, اور انکریج کرتا ہے کہ ہم بات کریں اس بارے میں. تو اگر کسی کو ایسی مدد کی ضرورت ہے تو پلیز ہچکچائیے مت. اگر لینگویج کا بیریئر ہے, ہم ہیلپ کر سکتے ہیں, آپ کال کریے ہم کو, وی ول ریسپونڈ.
आप अपने थोड़ा सा बता दें कि आपकी वेबसाइट क्या है, और वैसे तो हम आपका चला भी देंगे। हाँ, मैं थोड़ा सा ये बताऊं कि मैं जिस प्रोजेक्ट के ऊपर इस वक्त हूँ उसमें ये कोलैबोरेटिव प्रोजेक्ट है, मतलब इसमें हार्ट हाउस हॉस्पिस के साथ दो और हॉस्पिसेस भी हैं। तो एरिया के हिसाब से अगर आप मिसिसागा या ब्रांटन में हैं तो आप हार्ट हाउस हॉस्पिस से राब्ता कर सकते हैं। अगर आप मिल्टन, जॉर्ज टाउन, एक्टन या ओकविल की तरफ हैं तो वहाँ पर अक्लेम हेल्थ मौजूद है, वो पैलिएटिव सर्विसेज प्रोवाइड करते हैं। और अगर आप इटोबिको की तरफ हैं तो आप डॉर्थी ले हॉस्पिस से राब्ता कर सकते हैं, वो लोग रेजिडेंशियल हैं। सो डॉर्थी ले रेजिडेंशियल और कम्युनिटी बोथ सर्विसेज प्रोवाइड करता है। हार्ट हाउस हॉस्पिस और अक्लेम हेल्थ कम्युनिटी बेस्ड है, तो आप जिन भी इलाकों में आप कॉल कर सकते हैं और उनसे आगे फर्दर हेल्प ले सकते हैं। ओके, दैट्स वेरी नाइस। मैं और अस्मा जब बात कर रहे थे तो वी वर सेइंग कि हमारी साउथ एशियन कम्युनिटी इतनी ज़्यादा इन्वॉल्व रहती है अपने कामों में कि दे निगलेक्ट देयर हेल्थ एंड दे डोंट गो फॉर इन्वेस्टिगेशन टिल दे गेट इट एट द एंड ऑफ देयर स्टेज। यानी अगर आपके ब्लीडिंग स्टूल है, आप कभी चेक नहीं कराने जाते, आपको पता ही नहीं चलता, आपने स्टूल टेस्ट ही नहीं कराया, खून उसमें पता ही नहीं चलेगा कि आ रहा है। तो कॉलन कैंसर ऐसी लास्ट स्टेज में डिटेक्ट होता है जब बिल्कुल आप टर्मिनल स्टेज पे पहुंच जाते हैं, एंड देन यू गेट पैनिक एंड फैमिली गेट पैनिक। तो इससे पहले कि आप उस स्टेज पे पहुंचें, प्लीज़ गो एंड हैव योर फिजिकल एग्जामिनेशन विद योर डॉक्टर्स, प्लीज़ इन्वेस्टिगेट योर सेल्फ, हर साल अपना फिजिकल करवाएं ताकि आप अल्लाह ना करें टर्मिनल स्टेज तक आप डिटेक्ट हों। So prevention is always better than cure. तो ये आपको मैसेज देना है, और अगर खुदा ना खास्ता आप उस तक पहुंच गए हैं तो फिर हमारे साउथ एशियन कम्युनिटी के ही मेंबर्स हैं ऐसी ऑर्गेनाइजेशन में बैठे हुए, प्लीज़ इनको कांटेक्ट कीजिए और ये लोग आपकी हेल्प को मौजूद हैं। थैंक यू वेरी मच अस्मा, थैंक यू वेरी, थैंक यू फॉर हैविंग मी। या इट वाज वेरी इंफॉर्मेटिव एंड यू आर डूइंग ए ग्रेट जॉब कम्युनिटी सर्विस ऑल्सो। सो आई होप और कुछ आप बताना चाहें, मैसेज देना चाहें अपनी कम्युनिटी को। नहीं, बस मैं हर सेशन में यही कहती हूँ कि देयर इज हेल्प अवेलेबल, प्लीज़ शर्माएं मत, झिझके मत। अगर आपको लैंग्वेज का बैरियर है या आपको कोई खौफ है, सवाल पूछने में कोई हर्ज नहीं होता, तो प्लीज़ सवाल पूछिए, कॉल कीजिए, मालूमात कीजिए। अगर आपको मालूमात नहीं होगी तो आप हम लोग पीछे रह जाएंगे। तो प्लीज़ अगेन, हेल्प इज़ देयर, कॉल अस। हार्ड हाउस हॉस्पिस 9057128119, अगेन इट्स 9057128119। आपको स्क्रीन पर अभी तीनों वेबसाइट्स नज़र आ जाएंगी, तो उसको देख लीजिए और कॉल करना चाहें तो जरूर कॉल कीजिए प्लीज। थैंक यू वेरी मच अस्मा, थैंक यू व्यूअर्स फॉर वॉचिंग दिस प्रोग्राम एंड होप यू गॉट द इन्फॉर्मेशन। एंड आई विल अगेन से कि अपनी कम्युनिटी के लिए वॉलंटरी टाइम निकालें, वॉलंटियर भी बने और हेल्प भी करें दूसरों की, और खुदा ना खास्ता आपको अगर ज़रूरत है तो हेल्प लीजिए भी। विद दिस मैसेज आई विल एंड दिस प्रोग्राम, हैव अ गुड वीकेंड एंड गुड बाय।